नमस्कार दर्शक बंधु गाँ खबर को स्वागत करुच्ची मु पंकज। राम नवमी उत्सव मुखर जयपुर सहर। रविवार दिन थिला पवित्र राम नवमी। हिंदू मानकर एक बड़ पवित्र पर्व। चैत्र मास शुक्ल पक्ष नवमी तिथि को राम नवमी भाव पालन करा जाए। आउ कहा जाए एही तिथि रे प्रभु रामचंद्र जन्म ग्रहण करथिले। श्री रामक जन्म कर्कट लग्न रे होइथिला बोली विश्वास रही। कहुए यही दिन में प्रभु रामकर पूजा अर्चना करा जाए तेबे जीवन में बहु बाधाविघ्न दूर होता है। यही अवसर में ग्राम ठू आरंभ कर सहर जाए सबुठी राम नाम धरापृष्ठ कंपित होता। इतिमध्य कोरापुट जिलार जयपुर सहर थिला अति नियारा। हजार हजार संख्यक भक्त यही पर्व में सामिल होते। सहर सारा केवल श्री रामक ध्वनि रे प्रकंपित होगा सह लोकारण्य देखा मिलता। लगुला सते जमिति यूपीर केउ सहर। जयपुर एक भाईचारार सहर। एथिरे हिंदू ख्रीष्टान एवं मुसलमान संप्रदायर लोके मध्य सामिल होइतिबा देखा मिलता। भोर सकाळु समस्ते श्री रामक मंदिर में पूजार्चना करने सह नाच गीत सहर परिक्रमा करथिले। भक्त मानक मध्य देखा जाइतिला अनेक उत्साह एवं उद्दीपना। एक ही नाम, एक ही नारा और एक ही नाम। बोल भाइयों, जय श्री राम। डीजे